तो यहाँ पर देख पा रहा होगा महिंद्रा सेंचुरी है, इसका फुल इंजन खुल चुका है क्योंकि इसका सारा कुछ डैमेज हो चुका था। तो यहाँ पर इंजन को हम ओपन कर चुके हैं, यहाँ पर दिखाते हैं आपको इस जगह पे। तो इसका जो है दोस्तों कनेक्टिंग रॉड नया लगेगा और दोनों वायरिंग भी नया ठोकाएगा और सारा कुछ जितना भी काम है सारा कुछ फाइनल करने के बाद आपको बताएंगे। तो यहाँ पर जो है इंजन ओपन हो चुका है। तो महिंद्रा सेंचुरी का सामान जो है यहाँ मिलता नहीं है, मंगवाना पड़ता है शोरूम से, तो थोड़ा सा समय देना पड़ता है। तो दोस्तों इस तरह से कंप्लीट करने के बाद आगे का वीडियो हम आपको दिखाएंगे।